runtime polymorphism of this amazer. First of all, there is a word called polymorphism. Polymorphism means more than one. Okay? But we cannot have more than one in a one class. We cannot have more than one function name or same name in one class. So we have to go for function over loading. A poly means more than one. There are two doctors but different branch is not a polymorphism. There are two doctors but the same is called polymorphism. In one mahalla, in one colony, there are two doctors, one for dentist, one for cardio. It's not a polymorphism. In one mahalla, in one colony, there are two doctors for the same profession. It's a polymorphism. But address is changed. S.K. Gupta, dentist. Y.K. Gupta, dentist. So I want to have an association. I am searching the same behavior, looking the same behavior. And for you, the best example, your marriage is a runtime polymorphism. How? Your father had decided to search a suitable ladka for you. But he didn't find a good ladka in a single day, am I right? It was a plan for the marriage. But to whom? Your father knows better. He wants to meet with a several ladka. And searching, your daughters behaved in that ladka. It was a suitable match. It is a plan. It is a plan for every fathers when they have got a daughter. But they wait for your maturity, your mature age, and after that they are searching a suitable match for you. Your mother knows, your father knows your behavior. And trying to get your behavior in that. So what is runtime polymorphism? First, we would like to have the same name of the function. But runtime means not multiple function having same name in one class. If multiple function in same name in one class by overloading, it is called compile time polymorphism. Achha, sare function kya bolo? Ek hi class mein. Sare aadmi ek hi jaise, ek hi nature ke, us room mein. Char bachche bade shauk se khel rahe hain. Kya charon mein dosti hai yaar? It's a compile time polymorphism. Usme se char mein se, charon bikhar gaye, alag alag ho gaye. Wo banda usme char mein se ek, ab kahin bhi jayega, apne type ka behavior khojega. There are several persons in your society and there are several neighbors in your flat during concern, but unse aap khud padhta hai, unse nahi padhta hai, bilkul nahi padhta hai, unse baat karne ka man hi nahi karta hai. Aisa kyun hai? Jhagde nahi hai, behavior match nahi karti, main kya karu? Feel nahi aati ki main kisi se mil raha, kyun jaau yaar? Ek to bilkul tay ho gaya ki runtime polymorphism mein मल्टीपल फंक्शंस हैविंग अ सेम नेम एक क्लास में नहीं होंगे. पॉलीमॉर्फिज्म बेटा मोर देन वन फंक्शन हैविंग सेम नेम. पर रन टाइम कंपाइल टाइम होता तो सारे फंक्शन सेम नेम के ओवरलोडिंग करके मैं एक क्लास में डाल देता. ओवरलोडिंग क्यों करे? एक क्लास में मल्टीपल फंक्शन सेम नाम के नहीं हो सकते. अरे गले एक फोल्डर में दो सेम नाम के फाइल नहीं हो सकते हैं. डॉग फाइल. आई कैन टीच टू कंसीडर टू व्हाट इज स्टैटिक पॉलीमॉर्फिज्म. एवरी डे शी मेक्स अ वन फोल्डर एंड शी गिव्स मल्टीपल फाइल्स. दिस वन फाइल कॉल्ड गौरव अरोड़ा. वी कैनॉट हैव सेम नेम अगेन कॉल्ड गौरव अरोड़ा इन सेम फोल्डर. एम आई राइट? व्हाट शी चेंज? शी चेंज द फाइल नेम गौरव अरोड़ा 1.doc. She can't change extension, but she can change what file name.
Or what she can do? She can make two folders, am I right? So if I say runtime polymorphism, means same functions, name, not in one class. If same function name in one class, then we can go function overloading. But multiple functions, again, same function or multiple functions in a single class, no. Runtime. इनको अच्छे फ्रेंड मिल गए पड़ोसी में, मैं इनको नहीं पता था जब मैं सेटल करूंगा वहां पे तो मुझे अच्छा कोई फ्रेंड मिलेगा, बट ही हैज अ प्लान कि मैं किसी से अगर बात करूंगा अपने साथ बिहेवियर खोजूंगा. मिल गया इनको, भगवान की दया से मिल गया. आंटी को भी एक लेडीज मिल गई. माना लेडीज अलग है, वो डिफरेंट फैमिली के हैं, बट मेरे इसमें से कुछ उनके नेचर उनसे मिलते हैं. अब अंकल थोड़े बोर फील कर रहे हैं, चले गए उनसे मिलने के लिए. आंटी थोड़ा शाम में अकेली है, चले गए उनसे मिलने के लिए. वाई डोंट अदर्स? बट ये डिसाइडेड नहीं था पहले से कि मैं जब जाऊंगा वहां मुझे कोई मिलेगा. खोजा, टाइम लगाया. आई कैन नॉट गेट एवरीथिंग इन अ डे. रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म. So what is runtime polymorphism? First, we have more than one function having a same name, but not in one class. There is a word called runtime. So now, it means for achieving a runtime polymorphism, we need to have more than one class. But achieving a static polymorphism doesn't matter or doesn't mean I need to have more than one class. I can achieve a static polymorphism even though by single class, by doing function overloading. भाई इनके बेटे हैं, इनकी वाइफ है, सब दूसरे का नेचर पता है, इसलिए एक बगिया में रहते हैं. और सब कल अगर निकले, इनका अमेरिका गया, इनका बेटा जॉब करेगा, आंटी घर में है, अभी अपने अपने एक एसोसिएशन बनाएंगे, अब इसे बिहेवियर खोजेंगे. चलो, एक तो ये एग्जांपल हो गया रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म. नाउ थिंक फॉर द आर्किटेक्चर ऑफ एनी कंपनी. आई हैव गिवन द फैमिली स्टेटस, द सोसाइटी, व्हाट इज रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म. देयर आर मल्टीपल फंक्शंस हैविंग द सेम नेम, लुकिंग इन मल्टीपल क्लासेस. मल्टीपल क्लास, मल्टीपल मोहल्ला, मल्टीपल वेयर. आपकी दोस्ती अमेरिका किसी बंदे से होगी, सोचो. डिस्टेंस डजंट मैटर. दिस इज योर फ्रेंड स्टेइंग इन अमेरिका, इज अ बेस्ट फ्रेंड, इट माइट बी. कम टू सेकंड एग्जाम्पल. देयर इज ए कंपनी, आई एम नॉट गिविंग इट एरिया ऑफ यूज. I am saying runtime polymorphism, multiple functions having a same name, पाए जाते हैं in multiple classes. Hello, कौन? हाँ, गुड मॉर्निंग बेटा, बोलो. कितने बंदों के, कितने बंदों की रुका बेटा, बोलो. एक बंदे के फ्रेशर या कुछ एक्सपीरियंस किस चीज का नॉलेज? अच्छा, MVC फ्रेमवर्क. अच्छा, बेटा तो मैं तुम्हें एक घंटे बाद कॉल करता हूँ, ठीक है? चिंता ना करो, बंदे हैं मेरे. There is a company to be established. Fortunately, by the hard work, company gets established. One boss has got experience of 20 years. Now he has good backup, good support. Now he started the company.
The company is running perfectly. With a two-person only starting. With a two-person starting. As a growth, only 1%. As income. Now, the owner of the company, Sunika Dixit, he bolkar aaya mera Bibhu Agarwal, Virikulam mein, 13.5 lakh ka package mila hai usse. Now the company, owner, like uncle, wants to take a, now he has got fortunately, Bhagwan ki daya se, he has got multiple order from the business, from the market, for clients. So two person cannot do all the works. So he wants to arrange an interview, ये लड़का चाहिए मेरे काम के वास्ते. चल यार एडवर्टीजमेंट निकालो अखबार, ये लगा दो नोटिस बोर्ड पे, 10 लोगों को बोल दो, पर्ची डाल दो अखबार के अंदर. डेट हो गया फाइनल कि बुधवार को वेडनेसडे को शाम में इंटरव्यू हो. द ऑनर विल सिट इन अ इंटरव्यू, ही वॉन्ट्स टू टेक अ इंटरव्यू, ही इज टेकिंग अ इंटरव्यू. नो, ही इज नॉट टेकिंग अ इंटरव्यू. You have wrong perception. He is searching the same behavior in that person. ऐसा knowledge का क्या करना, चार डालना क्या? या कभी ना चार दिन बैठेगा knowledge gain कर लेगा, am I right? फिर चाहते मेरे according बंदा चले, ये नहीं कि हुकूबाजी की बात नहीं हो रही है, वो मेरे problem को समझे, मेरे behavior को समझे. ये मैंने सीखा जीवन सीधा से. मैंने कहा संदीप ये सर, ये सर ये बड़ा टेक्निकल बंदा था, इसको आपने रिजेक्ट क्यों कर दिया? अरे पुत्र सब कुछ नॉलेज ही नहीं हैगा, सब कुछ बेटा नॉलेज नहीं है बेटे, तो क्या देखता है किसी आदमी में? आर यू फाइंडिंग द नॉलेज इन अ मैन? नो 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 नो. अगर मेरे 5 घंटा बैठेगा मैं उसको नॉलेज दे दूंगा यार, बट किसको दूं नॉलेज? हु कैन गेट माई नॉलेज? हुज बिहेवियर, लिटिल बिट बिहेवियर, नॉट इंटायर बिहेवियर, जन्मपत्री कुछ कुछ तो मैच करे. मैंने उसको आपने क्यों रखा फिर? आई नो ही इज वीक बट ही इज गुड बाई बिहेवियर. आपने उसका फेस नहीं देखा जो उसने बोला नहीं आता है? उसने कहा सर मैं सीख लूंगा, यू गिव मी चांस, ही हैज कैपेबिलिटीज, ही हैज स्टेमिना, ही हैज विल पावर, ही कैन लर्न. वो जब मेरे ऑफिस में आएगा उस सीखने के बाद माफी गाएगा, उसको सिखाऊंगा. बढ़िया. तो नाउ ही हैज टेकन 20 इंटरव्यू, आउट ऑफ 20 ही इज सर्चिंग द सेम टाइप ऑफ बिहेवियर इन दैट. व्हाई कंपनी सेज आई वांट टू हैव अ रिक्रूटमेंट फॉर जावा एंड डॉट इट, इट मींस देयर इज अ वैकेंसी इन दैट कंपनी एंड एवरीबॉडी नो जावा एंड डॉट नेट. So I am searching the behavior of Java and Dot in multiple persons. मुझे अगर कभी कल ही मिल गया होता तो मैं क्यों लाखों रुपए खर्च करता है एडवर्टीजमेंट के पीछे? मेरे पास हर वक्त कॉल क्यों आते हैं हर दिन? मुझे बंदा दे दे. क्यों? इसलिए कि जो मैं पढ़ाता हूं और वो जो काम करते हैं उतना मिसमैच नहीं होता. तो सीखा जो सीख रहे हो उसका अगर यूज उस कंपनी में हो रहा है तो फिर सीखने का फायदा है. मैं विजार्ड खोल दूं, क्लिक क्लिक करता रहूं तो वो तो छोटी सी चीज है, वहां एनालिसिस तुमको करना कहां है चीजों को, पहले तुम्हें विचार का एनालिसिस करने का. तुम तो सर सिंपल प्रोग्रामर है, सर हुक्म दो मैं करता हूं. और यार आज हुक्म छोड़, और हम डिस्कस करते हैं. सर मुझे नॉलेज नहीं है, डिस्कस क्या करूं? हरे यार भाग्या से वो तो नौकर है, वो तो सलाह कोडर है, वो बाहर गेट पे कुत्ते की तरह खड़ा है, उसको काम दो तो काम करेगा, पर वो प्रॉब्लम डिस्कस नहीं कर सकते, वो तो बेकार है किसी काम का नहीं. ये बेटे कोडर की हालत होती है कंपनी के, प्रोग्रामर को कोई नहीं पूछता. फिर पता क्या करता है, कोने में जाता है, गूगल खोलता है, 50 साइट खोलता है, डायमाय करता है, कॉपी पेस्ट मारता है, अपना दिमाग लगाता है, करके तो दे ही देता है वो, राइट? बट उस आदमी से कोई बॉस की नहीं पड़ती. देयर इज अ मेजर गैप बिटवीन बॉस एंड दैट पर्सन. वो कभी तरक्की नहीं कर पाता है. क्यों? उसे बॉस से ज्यादा बात ही नहीं होती.
वो सारा क्वार्टर का क्वार्टर ही रह जाता है। तो दीपक साहब मेरे पास क्यों आया? इसकी बॉस से कभी नहीं पटती थी, बॉस से नहीं पटी तो बॉस खुन्ना खाया। 5 साल से गधे की सैलरी नहीं बढ़ाई, और बढ़ाई कितनी? चिढ़ाने के लिए 3.5%, 4%। पूरे साल में नौकरी करी, सैलरी बढ़ी 4%। छोड़ भी नहीं सकता है, बॉस कभी बुलाए नहीं रूम में, पर नौकरी तो कर रहे हैं, बट इज अ कैप। अब उसको लगा यार कब तक ऐसी नौकरी चलेगी मेरी, तो आपके पास बड़ों का हाथ होना चाहिए हमारा, राइट, और ब्लेसिंग होनी चाहिए। रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म, दो एग्जांपल दे दिया। घर में बैठे पार्टी होती है, बोलते यार खन्ना अंकल को बुलाओ। क्यों बोलते हो ऐसे? नहीं नहीं गुप्ता अंकल जरूर आएंगे। अब आपका छोटा भाई बोलता है नहीं नहीं मेरा भी फ्रेंड हो आएगा। क्या उसके दो ही फ्रेंड हैं? उसके 50 फ्रेंड हैं, और दो ही क्यों आएंगे? सेम बिहेवियर। और ऐसे ग्रुप बन गए 50 लोगों की, उसमें से एक गंदा आदमी आ गया पूरे 50 को खराब कर देगा, राइट। तो यहां पे जमावड़ा है मल्टीपल लोगों का, अब बड़े इंजॉय कर रहे हैं लोग, तो सबके आपस की बोलो क्या है, बिहेवियर मैच कर रही है। जमावड़ा कब हुआ है? रन टाइम पे हुआ है। रन टाइम पे मल्टीपल लोग मिले हैं, तो उस कंपनी में देखा सारे लोग ग्रो कर रहे हैं। बॉस नौकर की तरह है, नौकर बॉस की तरह है, लगता नहीं मेरे बॉस कौन है नौकर कौन है। सब मस्ती मार रहे, सब काम भी कर रहे, सब मस्ती भी मार रहे, कहीं कोई कम्युनिकेशन गैप नहीं। नौकर बॉस से सीख रहा है, बॉस नौकर से सीख रहा है। यस सर, अब इसको मैं टेक्निकली एक्सप्लेन करता हूं। उठो आप सेक्टर वहां से लास्ट उठो, तुम भी उठो। अब मैं जो बोलूंगा सुनेगा और तू जवाब देगा, सुनेगा? अभी तो मेरी एक कॉन्फिडेंस हो गई कि बंदा का सारा फंसाने का ट्राई किया, तो कहते को समझाऊंगा रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म का लिटरल मीनिंग क्या होता है। अब मैं टेक्निकल बंदा खोजूंगा अंकल, चाहे दीपक झा हो चाहे संदीप हो चाहे झंकार सर हो ये कॉम्बोज हो, इसको आप रियल वर्ल्ड में कैसे इंप्लीमेंट करोगे जावा और जो मुझे नहीं आता है, पर मीनिंग पहले से आती थी। रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म का मीनिंग क्या है मेरे बिजनेस में, मेरे घर में, मेरे काम, बट आपकी जावा और डॉट में नहीं आती है। उसको बंदे को सीखने बस 5 मिनट लगना है, ही डजंट नो सिंटैक्स, पर लैंग्वेज इंप्लीमेंट करने आती है, मगर है क्या ये नहीं पता। और सुन सर, रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म मीन्स, देखो मैं अपने इंटरव्यू देखा और मन में सब सारी बातें हैं, तो कहते को नहीं बोलूंगा। रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म मीन्स दिस इज एसोसिएशन। देखो मत सुनो, दिस इज एसोसिएशन टू होम आई डोंट, but there will be association to whom I don't, but kind of association I know. There is a work to be do, so runtime polymorphism means there is a association. After that, look at, I'm a technical person, so for a runtime polymorphism, sir, there is a word called association, to whom I don't know. It means I require multiple classes for the association. Because I'm a technical, ye multiple banda bolte hain, multiple classes bolte hain, bas antar ye. Aur aisi dosti ho gayi, yaar tum aaye nahi, maza hi nahi aaya yaar. शाम में तुम दिल्ली आया करो यार, तुम आते मन बहल जाता है यार, ऐसे क्यों बोलता है बंदा? तो कम बैक टेक्निकल टर्म्स, रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म मीन्स देयर इज एसोसिएशन टू होम आई डोंट नो। इट मीन्स इफ आई इंप्लीमेंट इन जावा एंड सी शार्प आई नीड मोर देन वन क्लास,
point one. To implement a runtime polymorphism, we need to have more than one class. Rule number two, one function has to be common. Well, one behavior, what? One function. He says behavior, I say function. One function has to common in all the what? Classes. So one behavior has to be common in all the friends, all the prosi. Otherwise, I cannot have an association with you. So what is runtime polymorphism? There is association. To whom? I don't know. But definitely there will be association. प्रगति निगम सर मुझे जॉब चाहिए सर आपको जो करना करो लटका दो मार दो पीट दो आई वॉन्ट योर नॉलेज टू गेट अ जॉब अदरवाइज आई विल बी गेटिंग फ्रॉम द मनी फ्रॉम यू और यू गिव मी जॉब इन सेंटर फॉर द लैब इन चार्ज आई हैव गिवन द विशेष नॉट टुडे आई हैव गिवन द चार्ज टू इमरान I know he will work couple of months. He will get my behavior, am I right? He will have a job. But when he will get, nobody knows. But he has to get sometimes. Runtime polymorphism rule one. There is association to whom I don't know, but there will be definitely. Second point, it means for achieving runtime polymorphism, I require more than one class, and every class better. The function will be same, is called behavior will be what? Same. So, ठीक है इसको ट्रांसलेट करो तो ये अपने करेंगे ट्रांसलेट इन्होंने कहा हमने बहुत डील करी है लाइफ में घर पे गया था मजा आ गया लगा नहीं मैं किसी घर पे बैठा हुआ लगा ही नहीं मेरे को बस अपने बंदे बैठे हुए आप एवरी वन आई वॉज फीलिंग लाइक मी आई वॉज इजी टू टॉक विद एनी वन देयर अदरवाइज इज ए कम्युनिकेशन गैप टाइम कब निकल गया मुझे पता ही नहीं चला भाई से यार 11:15 हो गया अच्छा हो गया 11:15 चलो हॉल टाइम वॉज नोबडी नोज द आंटी वॉज सो ग्रेट द किड वॉज सो प्यारा एवरी वन वॉज सो कोऑपरेटिव एंड सर्व यू नो मीटिंग अ फर्स्ट टाइम विद एनी वन आई नॉट फीलिंग अ सफोकेटिव एंड एज ए क्या बोलू आई वॉज फ्री टू से एनी थिंग टू देयर तो ये अपना बना सकते हैं बिजनेस के टर्म पे हमने 50 डील करे और यार ये मेरा 15 डील बड़ा गंदा गया सारा लाइफ में एवरी वन हैज एक्सपीरियंस उससे लॉस नहीं हुआ पर मजा नहीं आया बट ये मेरे 35 लाइफ के बड़े अच्छे डील थे फिर सबक मिल गई डील उससे करो जिसे बिहेवियर मैच करता है चलो 5 रुपए छोड़ भी दूंगा कोई दिक्कत नहीं क्यों वो मुझे अगला 4 आदमी और ला के देगा एज अ बिजनेस आर्किटेक्चर बच्चे आते हैं मेरे पास मैं यूं ही फीस कम कर देता 1,000-2,000 रुपए और ये सोचता हूं इसको मन से पढ़ाऊंगा इस गधे की जॉब लगी तो 5 लाख और देगा बट मैं जीत मैं दिप्ति की जैसा जीत नहीं मैं फीस कम नहीं करूंगा बिल्कुल नहीं करूंगा इट मीन्स आई विल हैव अ लेस एसोसिएशन एम आई राइट मैं से 1,000-2,000 में छोड़ देता हूं आई विल हैव अ लेस एसोसिएशन देन रिटिंग चलो तो इसको मैं ये अपना ट्रांसलेट कर सकते हैं बेटा ये 5 मिनट बेटा 5 मिनट बस 5 मिनट बस 5 मिनट के बाद जस्ट दिस इज क्लास तो अभी ट्रांसलेट करेंगे अपने बिजनेस में मैंने 78 में ये करा 89 में ये करा 80 में ये करा ये दूसरा दो बड़ा गंदा क्लाइंट आया समथिंग लाइक तो अब ये अपने लाइफ में लिखेंगे अब मम्मी अपने लिखेंगी अब मैं इसको किस पर ट्रांसलेट करना बोलो जावा सी शार्प मैं कैसे लिखूंगा क्लास
ऑफिस, ठीक है, प्लस व्हाट, आज ऑफिस बेटर इंप्लॉय से एसोसिएट होना चाहता है, am I right? आज एक ऑफिस इंप्लॉय से एसोसिएट होना चाहता है, इसके पास एक फंक्शन हो गया पब्लिक वर्ड व्हाट डीसी व्हाट डीसी व्हाट स्पेलिंग को छोड़ो प्लीज, अभी डिसिप्लिन। सेकंड बेटा कल्चर कॉल टाइमिंग, अब ये फंक्शन हो गया, मैंने क्या कहा था पॉलीमॉर्फिज्म, सेम नाम का फंक्शन चाहिए, तो वो क्या चाहेगा डिसिप्लिन, वो ऑफिस क्या चाहेगा, तो मैं किसी इंप्लॉय को रखूं तो डिसिप्लिन चाहिए, डेस्क और रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म, बेटा जब भी एसोसिएशन करेगा किसी के साथ तो वो डिसिप्लिन चाहिए, अदरवाइज नहीं मिलेगा, पर उसको अवॉइड करेगा, ऐसे रिश्ते नहीं तोड़ सकता मिनट के अंदर, समझाएगा नहीं समझेगा तो अवॉइड करेगा, लास्ट में ब्रेक कर देगा। तो आज बेस क्लास चाहता है इनहेरिटेंस, बोलो कौन, अच्छा रन टाइम के लिए, रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म के लिए कम से कम एक क्लास से ज्यादा होना चाहिए, रूल नंबर वन। रूल नंबर टू, कम से कम एक फंक्शन सब जगह, उसके 50 गंदगियां हैं, हमें क्या करना है यार, वो काम अच्छा दे रहा है तो ठीक है, उसके मुझे पर्सनल लेवल से क्या मतलब है, मेरे सारे क्लाइंट उससे खुश हैं। डिसिप्लिन में बात करता है, हाँ वो थोड़ा ड्रिंक व्रिंक करता है, उससे क्या करना मुझे यार, उसके मुझे पर्सनल से मतलब नहीं है, वो ऑफिस टाइम में बिल्कुल डिसिप्लिन रहता है, उसके मैंने फीडबैक चेक करी। तो कम से कम रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म को अचीव करने के लिए, अगर सोच बेटा रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म नहीं होता तो फिर क्या होता, क्या होता, कैसा डिराइव क्लास होता, बदतमीज डिराइव क्लास होता, बदतमीज इंप्लॉय होता, am I right? तो बेस क्लास के पास फंक्शन है और डिराइव क्लास उसको इंस्पायर्ड करता है, बोलो कौन, सोचो रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म नहीं है तो डिराइव क्लास कैसा होगा, वो बेस क्लास के जैसा नहीं होगा। तो बोलते ना आप आइडियल पर्सन, एक लड़का आता है साहेब अरोड़ा, फाइजर का प्रोजेक्ट मैनेजर है, अगर आप यकीन नहीं करोगे उसके पर्स में मेरा फोटो होता है, वो जहां बैठता है अपने ऑफिस में ना लगे मेरी फोटो लगा रखी है, कहता सर बस देख के, बोलते तो नहीं लगता गधा बोलेगा कोई, नलायक बोलेगा, कहते पढ़ता है क्यों नहीं, तो एक अलर्टनेस ही आ जाती है, फोटो बोलता नहीं है पर लॉजिकली बहुत कुछ बोल जाता है, कुछ पल के लिए एक माहौल चली जाती है हमारा, राइट। तो क्यों लोग महात्मा गांधी का फोटो लगाते हैं, अपने फादर का, वो है नहीं बट कुछ मिनट के लिए एक माहौल चली आती है, आया रूम में पापा का फोटो देखा, दादाजी का फोटो देखा, कुछ दो मिनट के लिए वो ऐसा हो गया, तो एक घंटे में अगर दो बार भी देखा थोड़ा उसकी बिहेवियर आ गई हमारा, राइट। इससे क्या बेटी अचीव हुआ, तो रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म पैदा क्या हुआ, कंसिस्टेंसी, बोलो कौन, कंसिस्टेंसी आ गई, कंसिस्टेंट आ गए, मतलब डिराइव क्लास में बेस क्लास का लक्षण आना शुरू हो गया हमारा ही, हम भी पढ़ रहे थे तुम भी पढ़ रहे हो, हम नहीं पढ़ रहे तुम नहीं पढ़ोगे, तो रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म। अब बतला अगर मैं इसको इनहेरिट करूं किससे, बोलो, तो ही इज लुकिंग, ऑफिस इज लुकिंग मल्टीपल इंप्लॉइज बेटा व्हेन नोबडी नोज, बट ही विल हैव द फंक्शन कॉल्ड डिसिप्लिन।
सो फाइनली अभी क्या करेगा, उसको डिफाइन करेगा किसको, इसके पास भी क्या होगा बोलो, क्या होगा बोलो, तो मैं बेटे में सेंटर में डेली रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म करता हूं। दीपक झा ने क्या बोला, सर मैंने आपकी पढ़ाई नहीं करी, आपके बोलने के तरीके को फॉलो करो, आप शुरू होते हो कहीं से और खत्म कहीं से बोलते, आपकी मैंने पढ़ाई का तरीका देखा, आपने क्या पढ़ा मुझे नहीं पता, आप शुरू कैसे करते मुझे ये देखना, हम भी शुरू करते किसी टॉपिक को, आप देखते कैसे शुरू करते हो, व्हाट इज रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म, रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म मीन्स, सुनो रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म, आप देख बोलने का तरीका देख, रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म मीन्स आई नीड टू हैव एसोसिएशन बट व्हेन आई डोंट, बट आई हैव टू हैव एसोसिएशन विद द मल्टीपल क्लासेस, व्हाई, फॉर बिहेवियर मैचर, फॉर बिहेवियर पैटर्न, फॉर बिहेवियर मैच, दैट्स व्हाई आई हैव अ फंक्शन कॉल्ड डू वर्क, आई हैव अ फंक्शन कॉल्ड सेल्फ स्टडी, आई हैव अ फंक्शन कॉल्ड पूजा, आई हैव अ फंक्शन कॉल्ड प्रार्थना, आई हैव अ फंक्शन कॉल्ड डिसिप्लिन, आई एम सर्चिंग अ सेम टाइप ऑफ द फंक्शन, सेम पॉलीमॉर्फिज्म, सेम टाइप ऑफ द फंक्शन इन दैट डिराइव्ड क्लास, Do you have or not? If it is called runtime polymorphism. If it is a consistent process, or inspirational process, or called overriding. What overriding? Override. उसके पास भी discipline है. और कोई जरूरी नहीं है जो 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 ये रास्ता अपनाते हैं डिसिप्लिन का वही अपना वही तरीके फॉलो करें, ये कोई जरूरी नहीं है, उसके पास भी डिसिप्लिन है, ये मत कहो इसका जो जो स्टाइल है वही से बेचारे यहां होगा, ये कोई जरूरी नहीं है, नहीं है सर, फिर वो नकल हो जाएगा, फिर वो नकल हो जाएगा, am I right? तो This is all about the runtime polymorphism. तो अब ये अब देखो क्या फायदा हुआ, अब बेस क्लास से बेस क्लास के पास अगर ये फंक्शन है, अगर ये फंक्शन यहां भी यूज हो रही है, ये मत कहो कि डिराइव क्लास अब बेस क्लास के डिसिप्लिन को कॉल कर रहा है, ही इज डिसिप्लिन पर्सन, इनका बेटा डिसिप्लिन नहीं रखता है, तो उसका कोई हक नहीं बोलता है बोलने का कि माई फादर डिसिप्लिन बट आई नॉट डिसिप्लिन, What he says, अभी ओवर राइड करो, अभी क्या करो बोलो, ओवर राइड करो, यू मस्ट बी डिसिप्लिन्ड, उसमें तुम क्या करते हो उससे मुझे मतलब नहीं, सामान रखने का डिसिप्लिन, खाना खाने का डिसिप्लिन, बात करने का डिसिप्लिन, ये इनका तीनों अलग है, वो तीनों अलग है, पर डिसिप्लिन तो है, द वर्ड कॉल्ड डिसिप्लिन, द रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म गिव्स यू वर्ड कंसिस्टेंसी इन द वर्ड हायरार्कीज और हायरार्किकल, समझ गए, तो इनहेरिटेंस में अगर बेटा सोच रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म नहीं है तो बेटा किस बात का है, एक बाप में अगर बेटे का बिहेवियर आ गया कि ये इनहेरिटेंस है, वो तो ऑब्वियसली आना ही आना है, इट इज ए जीन, वो आना ही आना है, वो तो डिराइव क्लास, अगर बाप में अगर बेटे का गुण आ गया तो कोई बड़ी बात नहीं, वो तो इनहेरिटेंस का ही गुण है, इनहेरिटेंस का ही कॉन्सेप्ट है, पर बात मजा तब है जब बेस क्लास के पास कोई फंक्शन है उसको डिराइव क्लास क्या करता है बोलो, एडमायर करता है, एक्वायर करता है और एक नया शेप दे देता है, तो बाप के पास एजुकेशन फंक्शन है और बेटे के पास भी क्या है बेटा बोलो, एजुकेशन फंक्शन है, इससे अच्छा रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म नहीं हो सकता है, पर बाप के पास एजुकेशन है और बेटा जो है बाप के फंक्शन को ऑलवेज कॉल करता है, इससे बेटा मिस यूज ऑफ इनहेरिटेंस है, तो रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म मीन्स आई हैव अ फंक्शन कॉल एजुकेशन, इफ यू वॉन्ट टू बिकम माई मेंबर, इफ यू वॉन्ट टू बिकम माई पार्ट, यू हैव टू हैव द व्हाट, एजुकेशन, इससे बेटे क्या फायदा होगा, डिराइव क्लास क्या बोलेगा कि मैं बेस क्लास का एजुकेशन फंक्शन भी कॉल कर सकता हूं,
और डिराइव क्लास अपना भी क्या बोलो एजुकेशन फंक्शन कॉल कर सकता है। तो अपने एजुकेशन से वो 2 रुपया कमाता है और बेस क्लास के एजुकेशन से वो 1 रुपया लेता है, उसके पास 3 रुपये हैं आज। और बेस क्लास के पास ऑप्शन है ये अपना एजुकेशन कॉल करूं या बोलो कौन डिराइव क्लास का नहीं आया सर ने इसको और ठीक करो। बेस क्लास के पास अर्न फंक्शन है EAR अर्न और अर्निंग बोल ले। डिराइव क्लास के पास क्या है बेटा अर्निंग फंक्शन नहीं है, सोचो क्या होगा। एंड डिराइव क्लास ऑलवेज डिपेंड ऑन द व्हाट बेस क्लास। नहीं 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 यार ये गलत है, बाप बोलता है बेटे पढ़ाई कर प्लीज अर्निंग कर अपनी। अब डिराइव क्लास के पास भी क्या आ गया बोलो अर्निंग आ गया। बेस क्लास की अर्निंग कम हो गई तो कोई दिक्कत नहीं है, वो डिराइव क्लास से भी कॉल कर सकता है और डिराइव क्लास को भी खुश है कि अगर मैं कोई काम पूरा नहीं कर पा रहा हूं मैं बेस क्लास से भी ले लूंगा। राइट, इट्स ए ग्रेट रिलेशन यार, कम ऑन, इट्स ए बैलेंसिंग रिलेशन, इट्स ए प्रोपोर्शनल रिलेशन, इट्स ए कंसिस्टेंट रिलेशन वेयर चाइल्ड कैन टॉक टू फादर वेयर फादर कैन टॉक टू व्हाट चाइल्ड। ये काम एक चीज खरीदना है बॉस, तेरे पास कितना बेटे 5 लाख है, मेरे पास तो 10 लाख है, चल ले लेते हैं। बट तेरे पास है पापा नहीं है मेरे पास, ओ शिट यार चल मैं देखता हूँ फिर, मैं देखता हूँ फिर, कमेंट नहीं करा मैं देखता हूँ फिर, बट कब तक बोलेगा मैं देखता हूँ फिर। तो रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म।